तो गाइस आज जा रहे हैं देवा मेला। अब यहाँ पे बैठे हैं बस में, अब चल रहे हैं बस से। अब पहुँचेंगे तब दिखाएंगे वीडियो। यहाँ पे अब बाराबंकी पहुँच चुके हैं, रिक्शा से जा रहे हैं। अब तो गाइस देवा भी आ चुके हैं यहाँ पे, और ये मेला वेला लगा है यहाँ पे। देखिए गाइस मेला भी दिखा रहे हैं, ये मेला लगा यहाँ पे, हुआ सब है। अब यहाँ से निकलेंगे तब दरगाह की तरफ जाएंगे। रात के 9 बजे पहुँचे हैं गाइस, क्या करें। ये गेट है दरगाह का, और दरगाह आ चुके हैं हम। गाइस अब जा रहे हैं यहाँ मजगुआ शरीफ, देवा शरीफ से मजगुआ शरीफ जा रहे हैं रिक्शा से। देखिए गाइस, और रिक्शा में हम लोग बैठे हैं, 3-4 मिला है। तो देखिए गाइस हसरत के मैं चिराग जलाता हूं सुबह। तो गाइस मजगुआ शरीफ पहुँच चुके हैं यहाँ पे हम। तो देखिए गाइस यहाँ पे आ गए हैं, ये मजगुआ शरीफ का दरगाह है। गाइस दरगाह के अंदर से अब बहरे आ चुके हैं, और यहाँ पे हुक्का उक्का खरीदे हैं बहरे, हुक्का उक्का मार रहे हैं। देखिए गाइस ये सब मेले के अंदर हुक्का खरीदा गया है 800 रुपये का। सिर्फ एक बार करूं तेरा दीदार करूं, तेरा दीदार करूं। रेलवे स्टेशन पे पहुंच चुके हैं यहाँ पे। अब चल रहे हैं दूसरे 4 नंबर प्लेटफॉर्म पे जा रहे हैं, और ट्रेन में भी बैठ चुके हैं। बहुत कर्रा भीड़ था इसमें कि क्या करें। अब आ गए हैं अंदर यहाँ पे ट्रेन के। अब ये गोंडा पहुँच चुके हैं, गोंडा से फिर यहाँ पे घर लिए जा रहे हैं ट्रेन से।